वन सेकेंड वेलकम बैक ऑन योर चैनल स्टेट टॉक। आज आप देख रहे हैं ग्रीनबेरी सिग्नेचर का कंस्ट्रक्शन अपडेट। जैसा आप देख रहे हैं सेंटर पार्क डेवलप हो चुका है, गज़ीबो आप देख ही रहे हैं और चिल्ड्रंस प्ले एरिया फुली डेवलप्ड है। और यहाँ पे लाइटिंग थी भी कंपनी ने लगा दिया है, काफ़ी अच्छा व्यू आ रहा है। और आपका C&D टावर उसका भी फिनिशिंग चल रही है, काफ़ी जल्द आपको पोजीशन देखने को मिलेगा। ये देख सकते हैं C&D का यूरोपियन स्टाइल में बना हुआ काफ़ी अच्छी फिनिशिंग है। तो ये प्रोजेक्ट सिचुएटेड है ग्रीनबेरी सिग्नेचर वृंदावन योजना लखनऊ में। 2 BHK स्टडी 1036 एरिया में देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे AB टावर के नीचे बैंक्वेट हॉल और CD टावर के नीचे क्लब हाउस, 4 टावर्स हैं, ABCD हैं और आपको हर तरह की एमिनिटीज़ यहाँ देखने को मिल जाती हैं। इसी तरह के वीडियोस के चैनल को सब्सक्राइब करें। और यहाँ की जो प्राइसिंग आती है 75 से स्टार्ट होती है प्रेजेंट टाइम पर। दिए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं कोई आपकी क्वेरी हो तो। थैंक यू।